इमरजेंसी में अनकॉन्शियस पेशेंट आता है तो उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं। एक हम निमोनिक से सीखते हैं, उसका निमोनिक है AEIOU टिप्स। तो ए से अल्कोहल ओवरडोज, ये अल्कोहल ओवरडोज की वजह से हो सकता है। एसिडोसिस, चाहे मेटाबॉलिक हो या रेस्पिरेटरी एसिडोसिस, उसकी वजह से हो सकता है। एपिलेप्सी पोस्ट सीजर, मतलब सीजर के बाद में। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस में हाइपोनेट्रीमिया। इंसुलिन हाइपोग्लाइसीमिया या हाइपरग्लाइसीमिया। ऑक्सीजन हाइपोक्सिया, CO2 नार्कोसिस और ओवरडोज, ड्रग ओवरडोज की वजह से। यू से यूरेमिक, किडनी फेलियर में। ट्रॉमा में हेड इंजरी, इंटरक्रेनियल हेमरेज। इन्फेक्शन मेनिंजाइटिस, इंसेफ्लाइटिस और सेप्सिस की वजह से। पॉइजन, ड्रग इंजेक्शन या साइकोलॉजिकल। शॉक में चाहे हाइपोवोलेमिक शॉक, कार्डियोजेनिक शॉक या इस्केमिक शॉक, इन सब कारण की वजह से अनकॉन्शियस पेशेंट आ सकते हैं।